نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا صدق الله العظيم. بزرگان محترم و عزیزان مکرم، ہندوستان کی مائے ناز شخصیت حضرت مولانا ابو الوفا شاہ جہاں پوری رحمۃ اللہ علیہ، سیرت پاک ان کا موضوع تھا اور سیرت پاک پر بڑا عمدہ بیان کیا کرتے تھے رحمۃ اللہ علیہ. وہ اپنی تقریر سے پہلے ایک شعر پڑھا کرتے تھے، وہ یہ تھا: مسلمان جب کبھی اپنے نبی کی بات کرتے ہیں، مسلمان جب کبھی اپنے نبی کی بات کرتے ہیں تو گویا زندگی ہی زندگی کی بات کرتے ہیں. کبھی جبرائیل جس کی منزل اول نہ چھو پائے زمین پر، آج ہم اس نبی کی بات کرتے ہیں. خدا کا شکر ہے، خدا کا شکر ہے کہ جیتے ہیں ہم اس کے اشاروں پر، خدا کا شکر ہے کہ جیتے ہیں ہم اس کے اشاروں پر. اس کے بعد ہے: خدا کا شکر ہے جیتے ہیں ہم اس کے اشاروں پر، جناب خضر جس کی رہبری کی بات کرتے ہیں صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ آلہ و اصحابہ وبارک وسلم وبارک وسلم. بزرگان محترم و عزیزان مکرم، یہ آپ کے محلے کے چند نوجوانوں نے ماشاءاللہ یہ اجلاس منعقد کیا سیرت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے عنوان پر. آج اس کا پہلا دن ہے اور بدقسمتی سے میں ہی مقدر میں تھا. آنا تو یہ چاہیے تھا کہ کوئی اللہ کا ولی ہوتا، خیر میرے مقدر میں تھا. چند ساتھی لوگ آئے، مجھے دعوت دی، قبول اس لیے کر لی کہ یہ میرا پرانا محلہ ہے. حضرت حافظ عبدالغفور صاحب دامن برکاتہم العالیہ سے پہلے ہمارے تین قراء حضرات نے قرآت پڑھی، ماشاءاللہ بالکل عربی طرز پر معلوم ہوتا ہے جیسے مصر قراء حضرات ہیں. ان کا تعارف بھی کرا دوں، پہلے جنہوں نے قرآت پڑھی تلاوت کی ہے یہ جھارکھنڈ کے ہیں، اور مولوی سماع الدین اس وقت کفلتا میں پا رہے ہیں. دوسرے قاری محسن ہتھوڑا کے ہیں، یہ بھی کفلتا میں پا رہے ہیں. اور تیسرے ہمارے مولوی سعد جو ہمارے زکریا کے بیٹے ہیں، اور یہ آپ ہی کے محلے کے ہمارے جعفر بھائی لیلن والے ان کے نواسے ہیں. دیکھیں ان کے نواسے بھی آپ کے کام آ گئے ہیں کہ انہوں نے تلاوت سے آپ کو محظوظ فرمایا. اس کے بعد نعت شریف پڑھی مرکزی دارالعلوم پال کے محتمیم حضرت حافظ عبدالغفور صاحب دامن برکاتہم العالیہ نے. آپ جانتے ہیں کہ فخر گجرات، بلبل گجرات حضرت مولانا احمد اللہ صاحب راندیلی رحمۃ اللہ علیہ، جن کی 50 سالہ خدمات ہیں، تو وہ اپنے بیان سے پہلے یہ نعت پڑھا کرتے تھے. جن لوگوں نے ان کی زبانی سنا ہوگا وہ زیادہ محظوظ ہوئے ہوں گے، اور جنہوں نے نہیں سنا ان کی زبانی تو آج ان کی نقل آپ لوگوں نے سن لی.
कि हज़रत मौलाना अहमदुल्लाह साहब रहमतुल्लाह अलैह इस तरह पढ़ा करते थे। खैर, कुरान करीम की जो तिलावत की मैंने आयत करीमा पढ़ी, मैंने उसका तर्जमा ये है कि लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाह उस्वतुन हसना, तहकीक के तुम्हारे लिए हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में नमूना है। किसके लिए? लिमन कान यरजुल्लाह वल्यौमल आखिर, जो शख्स अल्लाह पर यकीन रखता है और आखिरत के दिन पर यकीन रखता है तो उसके लिए हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़िंदगी के लिए नमूना है, ज़िंदगी में नमूना है। हमारे जितने भी अफ़आल हैं, खाना पीना, उठना बैठना, सोना जागना, लेन देन के मामला, शादी ब्याह के मामला, गमी के मामला, मस्जिद में जाना और आना, बाजार जाना आना, जितने भी उमूर हैं ज़िंदगी गुजारने के, उन तमाम उमूर में नमूना है सरकार दो आलम जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में। और क्यों ना हो, इसलिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस वो ज़ात अक़दस है कि तमाम अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम के कमालात और ख़ूबियाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में भर दी गई हैं। हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम खल्क और खुल्क दोनों एतबार से कामिल मुकम्मल थे। खल्क और खुल्क, खल्क किसे कहते हैं? खल्क कहते हैं पैदाइश, शक्ल व सूरत, सबाहत, कद्दो कामत, यह खल्क। और खुल्क को कहते हैं आदत शरीफा, अखलाक। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अखलाक में, जिसको बयान किया है अल्लामा बौसी ने, فالنبيين في خلق وفي خلق فالنبيين في خلق وفي خلق ولم يدانوا في علم ولا كرم। कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खल्क और खल्क में तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम से बड़े हुए थे। तो खल्क किसे कहते हैं? जिसे मैंने आज ही क्या कहे, कद्दो कामत, शक्ल व शबाहत, ये खल्क। और खुल्क अखलाक हसना, अखलाक हसना में भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कमाल थे। और इस अखलाक में कोई नबी आपका हमसर नहीं हुआ, तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम से आपके अखलाक बड़े ऊँचे थे। अखलाक का क्या मतलब? झूठ न हो, झूठ न बोले, धोखा न दे, किसी के तोह में न पड़े, किसी की इगीबत न करे, चोली चारी न करे, किसी के बुराई में न रहे, फख्र न हो, घमंड न हो, तकब्बुर न हो, बड़ाई न हो, ये चीज़ें न हो तो बा अखलाक। और वैसे खाली मुस्कुराकर मिल लेना, अगर कि ये भी अखलाक है, लेकिन सिर्फ यही अखलाक नहीं है, दिल के अंदर जितने रज़ाइल, दिल में जितनी खराबियां और दिल में जितनी गंदगियां हैं, उन तमाम गंदगियों से दिल को पाक किया जाए, और जितने भी अखलाक हसना हैं उन तमाम अखलाक हसना को अपने दिल के अंदर समो लिया जाए, इसका नाम है अखलाक। सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो उस वक्त जिसको दौरे जाहिलियत कहलाते हैं, जो बिल्कुल गंदा माहौल था, बुरा माहौल था, ख़राब माहौल था, ऐसे माहौल में भी लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत मिलने से पहले सादिक अमीन कहा करते थे। ये थे अखलाक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, और इसी को बतलाया है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक को अपनाओ। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक को अपनाएँगे, पूरी दुनिया में अमन कायम हो जाएगा और एक दूसरे पर एतमाद और भरोसा रहेगा। वरना अगर अखलाक नहीं है, अखलाक नहीं है, तो फिर एक दूसरे पर एतमाद, एक दूसरे पर भरोसा फिर इंसान को नहीं होता है। तो अखलाक बड़ी ऊँची चीज़ है। इसी की तालीम दी है कि जब कभी आईना देखो, आईना देखो, तो ये दुआ पढ़ो,
اللهم حسن تخلقي فحسن خلقي, कि अल्लाह आपने मेरा चेहरा बड़ा हसीन और जमील किया है, मेरे अखलाक भी आप सुधार दें, मेरे अखलाक भी आप अच्छा कर दें। ये दुआ है। और ये खुलक हुई, और खल्क किसे कहते हैं, कहने में थोड़ा वो हो गया, खुल्क खुल्क तो मैंने आदत जो मैंने भी बयान किया, और खल्क है हुस्न जमाल और खूबसूरती। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुस्न जमाल और खूबसूरती को हज़रत हसन इब्न साबित हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला बयान फरमाते हैं, मा मसस्तु दीबाजतन वला हरीरतन अलियन मिन कफ रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फरमाते हैं कि नहीं छुआ मैंने किसी दीबाज और हरीर और रेशम को जो ज़्यादा नर्म नाजुक हो जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्ते मुबारक से। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दस्ते मुबारक, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हाथ इतना नर्म नाजुक था कि फरमाते हैं कि किसी दीबाज हरीर और रेशम में मैंने वो लताफत नहीं देखी जो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्ते मुबारक में मैंने देखी थी। और आगे फरमाते हैं, वमा शममतु निस्तम वला अंबरतन अत्यम मिन राइहति रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फरमाते हैं कि नहीं सूंघा मैंने किसी इत्र को, मा शममतु निस्तम वला अंबरतन, किसी मुश्क और अंबर को नहीं सूंघा जो जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बदन मुबारक की खुशबू से ज़्यादा खुशबूदार हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बदन मुबारक से जो खुशबू फूटती थी, फरमाते हैं कि किसी मैंने मुश्क अंबर में नहीं पाई वो खुशबू जो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म अतहर से फूटती थी। तो ये था आपका खल्क हुजूर पाक। इस खल्क में भी आप तमाम अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम से बड़े हुए थे। कान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इदा मर्रा फी तरीक मिन तुलुकिल मदीना वजद मिनहु राइहतल मिश्क फयुकाल मर्रा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फी हादा तरीक। फरमाते हैं कि जब कभी सैयदुल अव्वलीन व आखिरीन महबूब रब्बुल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुजर किसी गली कूचे में होता था, घरों में बैठने वाली औरतें और मर्द वो बयान करती थी कि ज़रूर भी ज़रूर आका दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस गली से गुजरे थे। और चुनाचे जब देखा जाता तो वाकई सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ से गुजरे होते थे। वो रस्ते महकने लगते हैं, वो जर्रे चमकने लगते हैं, जिस सिमत से कमली वाले की कुतुब सवारी जाती है। तो ये था आपका खल्क। फिर हज़रत अनस रज़ी अल्लाह अन्हु बयान फरमाते हैं, कान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ख़मन मुफ़ख़्मा यतलअलउ वजहुहु तलअलुल क़मर लैलतल बद्र, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरे अनवर इस तरह चमकता था जैसे चौदहवीं रात का चांद चमकता है। तो ये था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खल्क और खुल्क। हज़रत हसन इब्न साबित रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शान में बयान फरमाते हैं, वह अहसन मिनका लम तरक़त्तु आईनी, वह अहसन मिनका लम तरक़त्तु आईनी, वह अजमल मिनका लम तलिदिन निसाउ। फरमाते वह अहसन मिनका लम तरक़त्तु आईनी, मेरी आँखों ने आज तक आप जैसा हसीन और जमील वो खूबसूरत इंसान मैंने किसी इंसान को नहीं देखा। वह अजमल मिनका लम तलिदिन निसाउ,
और आज तक किसी माँ ने आप जैसा हसीन और जमील खूबसूरत लड़का किसी ने आज तक जना ही नहीं। خلقت مبرئا من كل عيب خلقت مبرئا من كل عيب كأنك خلقت كما تشاء। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम عیوب से तमाम खराबियों से पाक पैदा हुए। ऐसा मालूम होता था कि जैसे अल्लाह ताला ने आपकी तख्लीक फरमाई आप ही के मंशा के मुताबिक जैसा आपने चाहा, यानी ऐसी तख्लीक अल्लाह ने फरमाई कि मालूम होता है जैसे आपने चाहा। चाहने में तो हम भी चाहते हैं, मसलन मेरा कद छोटा है तो मैं भी चाहता हूँ कि मेरा कद जो है ना मरहूम इमरान एबल की तरह लंबा हो जाए। बहुत से छोटे लोग चाहते हैं, चुनाचे बाद मेरे कद के जो थे उन्हें यार ऊँचा चला लंबा होता तो ज़रा अच्छा लगता यार ये छोटा कुछ मज़ा नहीं आ रहा। अल्लाह ने जिस शक्ल में जिस रंग में पैदा कर दिया वो शक्ल बदल नहीं सकता। इंसान को इख्तियार नहीं है, अगर इख्तियार होता इंसान को अपने जिस्म को बॉडी को चेहरे को बदलने का तब तो न जाने दिन में कितनी मतलब बदलता और फिर और अपने जुर्म के बाद भी अपने आप को छुपा लेता और अपने आप को बरी कर देता। तब मैं तो नहीं था साहब, देखो मेरा चेहरा देखो वो तो कोई और होगा, तो वो भी बेचारा उसमें आ जाता, धोखे में आ जाता। हाँ सिर्फ अगर आदमी को थोड़ा बहुत इख्तियार है तो अपने बालों पर इख्तियार है कि बाल की तराश खराश किसी भी तरह कर ले, चाहे तो लाल बना ले, लाल कलर कर ले, काला कर ले, सफ़ेद कर ले, ब्राउन कर ले। और ये सारी अदाएं जो है ना ये सारी अदाएं गोरों की हैं, अंग्रेज़ों की, और ये काले लोगों की है, और ये उन्हीं की फैशन चली है। और उनकी फैशन कहाँ से चली है? जंगल के बंदरों से और भालुओं से, यानी जंगल की तरह अपने बालों को बनाया हुआ है। और आज मुसलमान जो उनके नक्शे कदम पर चलते हैं तो आजकल के नौजवानों ने भी वैसी फैशन बना दी है। अब ये कितनी ख़राबी की बात है, कितनी ख़राबी की बात है। आज एक फैशन चली, ठीक है, ये फैशन ख़त्म हो गई, उसके बाद दूसरी फैशन आई तो उसको इख्तियार की, वो फैशन ख़त्म हो गई तीसरी फैशन आई, तो ये तो फैशन का ग़ुलाम हो गया और पूरी ज़िंदगी ये फैशन ही में रहेगा, यहाँ तक कि इसकी मौत भी आएगी तो फैशन में आएगी। अल्लाह हिफाजत फरमाए, अल्लाह हिफाजत फरमाए। तो भाई तरीक़ा इख्तियार को तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बाल रखना ये भी सुन्नत है, बालों को कटवाना ये भी सुन्नत है और बालों को रखना ये भी सुन्नत है। सरकार दो आलम जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक अगर बाल रखे जाएँ जुल्फ़ हैं तो सुन्नत अदा होगी और पूरी ज़िंदगी इबादत में रहेगा। और सुन्नत के ख़िलाफ़ अगर बाल रखे हैं तो फिर वो इबादत में नहीं है, वो गुनाह में मुब्तला है। तो खैर हज़रत हसन इब्न साबित रज़ी अल्लाह तआला अन्हु सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में जो फरमा रहे हैं, वो अहसन मिनक लम तरक़त आईनी व अजमल मिनक लम तलिद निसाउ खुलिक्त मुबर्रअन मिन कुल्लि आईबिन कअन्नका खुलिक्त कमा तशाउ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुस्न जमाल आप देखिए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कद्दो कामत देखिए, सर के बाल से लेकर नाखून तक पूरी सीरत आपके मौजूद है किताबों के अंदर कि क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के होंठ मुबारक कैसे थे, आँख मुबारक कैसी थी, नाक मुबारक कैसे थे, रुखसार मुबारक कैसे थे, बाल मुबारक कैसे थे। और ये चीज़ अब अंदाज़ा अब उन लोगों को देखिए जो हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम के मुकाबले में जिन्होंने नबूवत का दावा किया उनकी शक्ल सूरत को देख लीजिए। मिसाल उनकी ता कयामत कोई ला नहीं सकता, मिसाल उनकी ज़माना
ता कयामत कोई ला नहीं सकता। नबी की सीरत ओ सूरत को कोई पा नहीं सकता। क्या झूठे नबी की भी ये शक्ल सूरत हो सकती है? क्या झूठे नबी की भी ऐसे अखलाक हो सकते हैं? सवाल ही पैदा नहीं होता है। तो हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम की सूरत और सीरत जब ऐसी है और ऐसा नबी अल्लाह ताला ने हमें अता फरमाया, जबकि अम्बिया अलैहिस्सलाम तमन्नाएं फरमाते थे कि नबी आखिर ज़माने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में हमें शामिल फरमा दें, लेकिन ये दुआ कबूल नहीं हुई अम्बिया अलैहिस्सलाम की, सिवाय हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जो आखिर में तशरीफ़ लाएंगे और वो भी हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम की के उम्मती बनकर तशरीफ़ लाएंगे। जब ऐसे नबी हमें अल्लाह ताला ने अता फरमाए तो हमारे ज़रूरी है कि ऐसी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इत्तिबा करें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इश्क, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत हमारी ज़िंदगी में होनी चाहिए। मोहम्मद की मोहब्बत, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत, यही दीन हक की शर्त अव्वल है। पहली शर्त दीन इस्लाम में कि आप हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करें। मोहम्मद की मोहब्बत दीन हक की शर्त अव्वल है, उसी में हो गर खामी तो सब कुछ नामुकम्मल है। मोहम्मद की मोहब्बत दीन हक की शर्त अव्वल है, उसी में हो गर खामी तो सब कुछ नामुकम्मल है। मोहम्मद की गुलामी है सनद आज़ाद होने की, खुदा के दामन तौहीद में आबाद होने की। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुलामी ये सनद है आज़ाद होने की। अगर आपने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इख्तिदा की, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नक्शे कदम पर चले, तो आपको गोया सनद मिल गई आज़ाद होने की। वो किस तरह? हज़रत शाह अबरारुल हक़ साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम का तरीक़ा असहल है, अजमल है और अकमल है। असहल यानी सबसे ज़्यादा आसान। हमारे निकाह में, ब्याह शादी में, हमारे वट कट में, हमारे फैशन में, हमारे घर के डिज़ाइन में और हमारी बहुत सी चीज़ों में, फैशनों में, जितना हम घुसते चले जाएंगे उतना ही हम फंसते चले जाएंगे, और जितना ही हम निकलेंगे और आकाए दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इत्तेदा करेंगे तो वहीं हमको आज़ादी मिल गई। यानी किससे आज़ादी मिल गई? वो जो बहुत ज़्यादा जो फजूलियात में खर्च हो रहा था, फजूलियात में, लगवियात में, लायानी चीज़ों में फर्ज हो रहा था, सिर्फ इस वजह से कि भाई ख़ानदान का मामला है, रिश्तेदारों का मामला है, आबा वजदाद का तौर तरीक़ा है, लोग क्या कहेंगे, ना कट जाएगी, इन तमाम चीज़ों को देखते हुए आदमी जब अमल करता है तो आदमी फंसता चला जाता है, उससे निकलता नहीं। लेकिन सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दामन आप थाम ले तो समझो सनद आपको आज़ाद मिलने की हो गई, आज़ादी की सनद मिल गई। तो हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम का तरीक़ा असहल सबसे ज़्यादा आसान, अजमल सबसे ज़्यादा खूबसूरत, अकमल सबसे ज़्यादा कामिल है हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम का तरीक़ा। अल्लाह ताला हम लोगों को हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम की मोहब्बत अता फरमाए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इश्क अता फरमाए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नक्श कदम पर हमको चलने की तौफीक अता फरमाए। आगे फरमाते हैं, मोहम्मद की मोहब्बत आन मिल्लत शान मिल्लत है, मोहम्मद की मोहब्बत रूह मिल्लत जान मिल्लत है। आकाए दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत हमारी आन है, हमारी शान है, हमारी रूह है, हमारी जान है, अगर इसको समझो तो।
मोहम्मद की मोहब्बत खून के रिश्तों से बाला है। मोहम्मद की मोहब्बत खून के रिश्तों से बाला है। ये रिश्ता दुनियावी कानून के रिश्तों से बाला है। मोहम्मद है मताए आलम ईजाद से प्यारा, इधर मादर बिरादर मालो जाओ लाद से प्यारा। और हकीकत यह है कि सहाबे किराम रिज़वानुल्लाहि तआला अलैहिम ने हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम की मोहब्बत में सब कुछ कुर्बान कर दिया। ज़ुबानी खर्च नहीं था और सिर्फ मोहब्बत के नारे नहीं थे बल्कि अमली ज़िंदगी थी। हज़रत इब्ने अबी तालिब रज़ियल्लाहु तआला से पूछा गया कैफ काना हुब्बुकुम लिरसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि तुम्हारी मोहब्बत आकाए दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कैसी थी। तो वह जवाब देते हैं, काना वल्लाही अहब्बा इलैना मिन अमवालिना व औलादिना व आबाइना व उम्महातिना व मिन अलमाइल बारिद अला ज़मा। फरमाते हैं इब्ने अबी तालिब रज़ी अल्लाह तआला कि हमारी मोहब्बत हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो थी वो हमारे माल से और हमारी औलाद से भी ज़्यादा। और हकीकत यह है कि उन्होंने अपना सारा माल कुर्बान कर दिया। अमवाल कहा, अमवाल माल नहीं कहा, अमवाल अमवाल यानी बहुत ज़्यादा माल। और माल के अंदर सब कुछ आ गया, घर बार आ गया, जायदाद आ गई, खेती बाड़ी है तो खेती बाड़ी आ गई है, सब कुछ आ गया। तो हमें हमारे अमवाल से भी ज़्यादा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत थी। यही वजह है कि जब कभी आवाज़ लगती थी तो सहाबे किराम अपना सब कुछ कुर्बान कर दिया करती थी। ये ज़ुबानी जमा खर्च नहीं था, ये अमली ज़िंदगी थी सहाबे किराम की। ये मोहब्बत थी, ये इश्क था। इश्क में आदमी सब कुछ कर जाता है। इश्क में आदमी पहाड़ को खोदने के लिए कहो तो पहाड़ भी खोद देता है। इस पर एक वाक़े, पहाड़ पर एक वाक़े याद आया। मैं अपनी जगह पर था, कुतुब खान में किताबें देख रहा था। एक किताब मैंने निकाली, अरबी की थी किताब निकाली, उसमें एक निशानी लगी हुई थी। तो मैं समझ गया कि यहाँ कोई मज़मून, कोई ख़ास मज़मून होगा। चुनाचे मैंने उसको देखा, अरबी में किताब थी। तो उसमें यह था लिखा हुआ कि एक नौजवान अरबी वो इंग्लैंड आया, यानी स्टूडेंट बन के आया, इसके लिए अंग्रेज़ी सीखने के लिए आया। तो जैसे वो होते हैं ना, चाली होती है, कॉमन जगह होती हैं। तो एक बूढ़ी औरत थी अंग्रेज़, तो वो देखती थी कि रोज़ाना ये नौजवान अपने कमरे से बाहर निकलता है और बाहर जो सिंक है उसमें ये हाथ मुँह धोता है और कपड़ा बिछाता है और उस पर वो उठक बैठक करता है। सख्त सर्दी का ज़माना और पानी ऐसा जो बर्फ़ बन जाए। और उस जमाने, ये वो ज़माना था कि जिस ज़माने में सहूलतें नहीं थी, अब तो खैर बहुत सहूलतें हो गई हैं, उस ज़माने में सहूलतें नहीं थी। उस ज़माने में ठंडे पानी से वो हाथ मुँह धोता, उसे बड़ा ताज्जुब हुआ। एक मतलब बूढ़ी औरत ने बुलाया, बुलाने के बाद कहा कि भाई नौजवान, तुम ये क्या करते हो, सुबह सुबह उठते हो और ठंडे पानी से, सर्दी का ज़माना है, ठंडे पानी से तुम हाथ मुँह धोते हो और कपड़ा बिछाते हो और उठक बैठक करते हो। उन्होंने कहा कि हम अल्लाह की इबादत करते हैं, ये हम प्रे करते हैं, अल्लाह की इबादत करते हैं, इसको हम लोग नमाज कहते हैं। और उससे पहले वज़ू करना ज़रूरी होता है, हाथ मुँह जो धोते हैं इसको वज़ू कहते हैं शरीयत की इस्तिलाह में, और ये बहुत ज़रूरी होता है। पहले वज़ू करना होता है, उसके बाद नमाज़ पढ़नी होती है। तो बूढ़ी औरत ने कहा कि ये भी तो हो सकता है कि सूरज निकलने के बाद तुम अदा करो, सूरज जब निकल जाए उसके बाद तुम अदा करो, उसके बाद हाथ मुँह धो, उसके बाद प्रे करो तुम। तो उस नौजवान ने कहा कि नहीं, हमारे अल्लाह का हुक्म ये है कि सूरज निकलने से पहले पहले तुम्हें ये नमाज अदा करनी है। उस बूढ़ी औरत को बड़ा ताज्जुब हुआ। उसने एक जुमला कहा, अल्लाह करे कि वो जुमला हमारे दिल में उतर जाए।
वो जुमला हमारे दिल में उतर जाए। उस बूढ़ी औरत ने कहा कि सही है, वो तो अंग्रेजी में कहा होगा, उसका तर्जुमा अरबी में और मैं उर्दू में बतला रहा हूँ। उसने कहा कि सही है कि अगर आदमी इरादा कर ले कि इस पहाड़ को रेजा रेजा करना है तो वो कभी ना कभी उस पहाड़ को रेजा रेजा करके रहेगा। इरादा इतनी बड़ी चीज़ है। आज हमारे बहुत से नौजवान रात को सोते हैं या देर में सोते हैं, फजर गायब, फजर के बाद, और हमारे जैसे कहते हैं कि मौलाना दुआ करो कि फजर की नमाज में उठ जाएँ, तो तुम्हारा बाप उठाएगा भाई। ये सबसे बड़ा तावीज जो है ना वो इरादा है। इरादा करो सब आसान है। इंसान ने इरादा ही तो किया था सबसे पहले, तभी तो आज ज़मीन और आसमान के बीच खरा में तैयारात उड़ रहे हैं। सबसे पहले इरादा ही तो था, इरादे ही का तो दखल था। इसी तरीके से इंसान का इरादा ही तो था कि ठाठे मारते हुए समंदर के अंदर बड़े बड़े स्टीमर दौड़ा दिए, ज़मीन की पीठ के ऊपर ट्रेनें बसें और सवारियां दौड़ा दी। ये क्या चीज़ थी? सबसे पहले इंसान ने एक चीज़ का इरादा किया, इरादे के बाद सारी चीज़ें वजूद में आई। तो आदमी इरादा कर ले तो फजर की नमाज पाबंदी से क्यों नहीं पढ़ सकता? यही वजह है। देखिए गफलत का ज़माना है, गफलत कितनी है कि और नमाज़ों में देखो तो मस्जिदें फुल होती हैं, सभी उलमा कहते रहते हैं फुल होती, जमात के अहबाब भी कहते रहते हैं, फजर में देखो तो बहुत कम लोग। ये क्या बात है? इंसान इरादा करे तो आसान है। तो खैर मैं याद कर रहा था तो बात कहाँ से कहाँ पहुँचे। तो हाँ, ये सहाबे इकराम का इश्क मोहब्बत थी कि अपने अमवाल को, अपनी तमाम जायदाद को सरकार या आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक इशारे पर सब कुछ कुर्बान कर दिया करते थे। ये मोहब्बत थी सहाबे इकराम रिज़वान अल्लाह ताला, अल्लाह करे कि मोहब्बत हमारे अंदर भी पेवस्त हो जाए, हमारे अंदर भी आ जाए। लेकिन होता यह है कि बचपन से जो हमारी तरबियत हुई है, तरबियत अगर सही हो, माँ बाप अगर बच्चे की तरबियत सही करें तो उसका उठान, उसका बढ़ना, उसकी नशो नमा सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत पर इंतहा दर्जे की हो जाएगी। फिर हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि की मोहब्बत ने अपनी जान को कुर्बान करना, हर चीज़ को कुर्बान करना आसान हो जाएगा। लेकिन अगर तरबियत अगर सही नहीं है, तरबियत सही नहीं है और बग़ैर तरबियत के अगर नशोनुमा हुई है, तो फिर बहुत से उम्मत में ऐसे भी पैदा हुए हैं जो इस्लाम ही पर एतराज़ करते हैं, पर्दे पर एतराज़ करेंगे, इस्लाम पर एतराज़ करेंगे, इस्लामी अहकाम पर एतराज़ करेंगे। हज़रत शाह अताउल्लाह बुखारी रहमतुल्लाह अलैह, उनसे एक पढ़े लिखे ने कहा कि हजरत ज़माना बदल गया है और इस्लाम इस ज़माने में हमारे ज़िंदगी पर फिट नहीं बैठता। हजरत बड़े हाजिर जवाब थे। देखिए इंसान बसा अवकात दीन से इतना दूर हो जाता है, इतना दूर हो जाता है कि बाद मरतबा उसके ख्यालात ऐसे बदल जाते हैं। तो शाह साहब से वो अर्ज़ करता है कि शाह साहब ज़माना बदल चुका है, इस्लामी अहकाम बड़े सख्त हैं, तो इस्लामी अहकाम इस ज़माने में जबकि ज़माना बदल चुका है हमारे ऊपर फिट नहीं बैठता। हज़रत शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह ने जवाब दिया, तो जवाब नहीं दिया बल्कि एक मिसाल दी। उन्होंने फरमाया कि देखो, एक शख्स दर्जी के पास गया, अपनी शेरवानी लेकर गया, दर्जी से कहा कि देखो ये मेरी शेरवानी है, बिल्कुल हो बहो इसी के नाप की शेरवानी सीना। कहा ठीक, शेरवानी का नाप देकर चला आया। महीने का वादा था, महीने के बाद वो गया। लेकिन हुआ ये कि जिसकी शेरवानी थी, कुछ दिनों के बाद उसको तशन्नुज हो गया। तशन्नुज का मतलब ये कि बदन अकड़ गया, कुछ हाथ थोड़ा एक इधर पीछे चला गया, एक हाथ आगे, कुछ पीठ पीछे चली गई, कुछ आगे, इस तरह उसका बदन अकड़ गया। महीना पूरा हुआ तो दर्जी के पास गया इसी हालत में,
कहा शेरवानी तैयार है? कहाँ तैयार है, दिखलाओ। देखी, फिर उसको पहनी। पहनने के बाद दर्जी से कहता है कि दर्जी साहब, ये किसी शेरवानी से आते हैं? मैंने जो नाप आपको दिया था उसके मुताबिक शेरवानी, देखो शेरवानी कैसी टेढ़ी है, ये शेरवानी मेरे ऊपर फिट नहीं आ रही है। तो दर्जी कहता है कि मियाँ, मेरी शेरवानी अनफिट नहीं है, तुम खुद अनफिट हो चुके हो। इस ज़माने का मुसलमान भी दीन और शरीयत के ख़िलाफ़ चलते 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 वो इतना अनफिट हो चुका है कि शरीयत के अहकामात उसके ऊपर फिट नहीं बैठते। वरना अगर बचपन से तरबियत हो, तालीम हो, और वो ख़ुद भी दीन के राह पर चले, और आज इस ज़माने में दीन के राह पर चलना कोई मुश्किल काम नहीं है। रोज़ाना ऐलानात होते हैं माशाल्लाह, हर हफ्ते इज्तिमा होता है, आपकी मस्जिद में तश्कील होती है। अल्लाह ने एक रास्ता आप हजरात को अता फरमाया है कि जिसमें निकलने के बाद आप अपने ईमान और यकीन को सही कर सकते हैं, अल्लाह ने ये रास्ता खोल दिया है। तो माँ और बहनें अगर बच्चों की तरबियत बचपन से करें तो इंशाल्लाह उनके दिलों में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत जागुजी हो जाएगी। हजरत अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जब छोटे बच्चे थे, दूध पीते बच्चे थे, उनके वालिद का इंतकाल हो चुका था, उनकी वालिदा उम्मे सुलेम उन्होंने परवरिश की, और सरकार तो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र खैर इतनी मरतबा करते थे, इतनी मरतबा करते थे कि जब दूध छुड़ाया गया तो सरकार तो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत हजरत अनस, जबकि वो दूध पीते बच्चे हैं, अभी दूध छुड़ाया गया है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत आपके दिल में जागुजी हो चुकी थी, रगो रेशे में पेवस्त हो चुकी थी। उसी के नतीजे में हज़रत अनस मदीना मुनव्वरा में थे तो छोटी तोतली ज़ुबान में कहा करते थे कि अम्मी जान मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब आएंगे, ताकि उनको देखें, उनकी ज़ियारत करें। और अभी तक हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मक्कतुल मुकर्रमा से मदीना मुनव्वरा हिजरत नहीं फरमाई थी, ये उस वक्त की बात है। लेकिन बार बार बच्चा इस बात को दोहराता है कि अम्मी जान मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब आएंगे ताकि हम उनकी ज़ियारत करें। चुनांचे सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्कतुल मुकर्रमा से हिजरत करके तशरीफ लाए मदीना मुनव्वरा तो उम्मे सुलेम अपने बच्चे को लेकर पहुँची। जब वो बड़े भी हो चुके थे कुछ, हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम से अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह, मेरे पास तो कुछ नहीं है, ये अनस छोटा सा बच्चा है, ये आपकी खिदमत में देती हूँ मैं, ये आपकी खिदमत करेगा, आपकी खिदमत में रहेगा। चुनांचे हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खिदमत ही में बड़े हुए और हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम के खादिम बने। तो देखिए, नन्ना मुन्ना मासूम बच्चा है, लेकिन हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के मुसलसल तस्करे की वजह से बच्चे के दिल के अंदर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत जागुजी हो गई। और इसका तजुर्बा करना हो तो तजुर्बा कर लीजिए। मसलन हमारी माएँ बहनें या वालिदैन हैं, छोटा सा बच्चा है, गोद में उसको उठाए हुए हैं, आप सीढ़ी पर चढ़िए, सीढ़ी पर चढ़ते चढ़ते कहिए अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, चढ़ते जाइए और अल्लाहु अकबर कहते चले जाइए। सीढ़ी से नीचे उतरिए, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। औरतें घरों में खाना पकाती हैं, कोई भी चीज़ उठाई या रखी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कुंडी लगाई बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कुंडी हटाई बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, दरवाज़ा खोला बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, दरवाज़ा बंद किया बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो अल्लाह का नाम जितनी कसरत के साथ माएँ और बहनें और आप लोग लेंगे, उसका असर बच्चे पर यह पड़ेगा कि दूध छुड़ाए जाने के बाद वही चीज़, वही बातें, वही अकवाल उसकी ज़ुबान पर आएंगे। वो बच्चे को ये समझ कर ना छोड़ दीजिए कि ये तो बच्चे हैं, नादान हैं, नहीं, उनका सीना बिल्कुल सफ़ेद तख्ती की तरह होती है। जो बात आप कहेंगे वो उस पर छप जाएगी, जो अफ़आल आप करेंगे वो उस पर छप जाएंगे, ये मामूली चीज़ नहीं है। तो हजरत इब्ने जिनका मैंने अभी सुनाया, इब्ने अबी तालिब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु,
कि उनसे पूछा गया कि कई फ़तान हब्बुकुम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी मोहब्बत कैसी थी? तो फरमाते हैं कि हमारे अमवाल से, हमारी औलाद से, व आबाइना उम्महातिना, हमारे बाप हमारे आबा अजदाद से, हमारी उम्महात से बढ़कर थी मोहब्बत। व मिनल माइल बारिद अलज़्ज़मा, वो सख्त गर्मी के ज़माने में, सऊदीया की गर्मी और फिर रेगिस्तान, आजकल तो खैर इंतज़ाम है, उस ज़माने का तसव्वुर कीजिए, उस ज़माने का तसव्वुर कि उस ज़माने में तपती हुई रेत, उस वक्त अगर ठंडा पानी मिल जाए तो कितनी कितने दिल से वो सुभान अल्लाह कहेगा। तो फरमाते हैं कि सख्त गर्मी के ज़माने में ठंडे पानी से भी ज़्यादा मोहब्बत हमें सरकार तो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, और हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मोहब्बत के बगैर तो चारे कार भी नहीं है। क्यों? कि हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम का दामन हमने पकड़ा है। इंतकाल के बाद, मरने के बाद जो सवाल और जवाब होंगे कब्र में, तीसरा सवाल होगा मा तक़ूलु फ़ी हाज़ा रजुल, हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम की शक्ल और सूरत सामने आ जाएगी। अगर हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तौर और तरीक़े को उसने अपनाया है तो फ़ौरन कह देगा कि ये तो मेरे नबी हैं। फिर वहाँ से जाने के बाद हम मोहताज होंगे सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफ़ात के, तो हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम की शफ़ात भी हमें हासिल करनी है, तो दामन तो अभी से पकड़ना पड़ेगा, मोहब्बत और इश्क अभी से कायम करना पड़ेगा। आरशे महसर में हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम की शफ़ात ही काम देगी। अरशे महशर अल्लाह अल्लाह, मैदान महशर का आलम क्या होगा वो जानते हैं आप। सख्त गर्मी, ज़मीन तप रही होगी, सूरज करीब आ चुका होगा। अरशे महशर अल्लाह अल्लाह, सबकी ज़ुबान पर नफसी नफसी, छोड़ के दामन छोड़ के दामन, जाए कहाँ हम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मोहब्बत और इश्क के सिवा कोई चारे कार नहीं है। एक दिन दुनिया से जाना है, हुज़ूर पाक अल्लाह को मुँह दिखाना है, हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शक्ल सूरत शबात हमारे सामने होगी। जितनी मोहब्बत हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से होगी, हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं कि क़यामत के दिन सबसे ज़्यादा करीब मेरे वो शख्स होगा कि जो मुझसे ज़्यादा मोहब्बत करने वाला होगा। मन आह, और मोहब्बत, और मोहब्बत क्या चीज़? मोहब्बत कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीक़ा, मन अहब्बा सुन्नती, कि जिस शख्स ने मेरी सुन्नत और मेरे तरीक़े को अपनाया, मन अहब्बा सुन्नती फ़कत अहब्बनी, जिसने मेरी सुन्नत मेरे तरीक़ों से मोहब्बत रखी गोया उसने मोहब्बत मुझसे की। वमन अहब्बनी, और जिसने मुझसे मोहब्बत की, कान माया फिल जन्ना, तो जन्नत में वो मेरे साथ होगा। दुनिया तो बहरहाल गुजर जाएगी गुजर जाएगी, और यहाँ से कोई चीज़ हमारे साथ नहीं आएगी, वो हम सब जानते हैं। दुनिया चंद रोज़ा ज़िंदगी है, इसमें जितना हो सके हम अल्लाह ताला के अहकाम को और हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के तरीक़ों को अपना लें। एक बात हज़रत मौलाना याकूब अशरफ साहब रहमतुल्लाह अलैह की सुनाकर अनकरीब ख़त्म करता हूँ मैं। हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मोहब्बत दिल में पैदा करने का एक बेहतरीन तरीक़ा जो उन्होंने बताया था, ईदगाह के मौके पर उन्होंने एक नसीहत की थी। उन्होंने ये फरमाया था कि रोज़ाना रोज़ाना पाबंदी के साथ कम से कम एक सफ़ा, एक पेज हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम का की सीरत पाक का देख लिया करो। आज आपने एक सीरत पाक का एक सफ़ा देखा, दूसरे दिन दो, तीसरे दिन तीन, महीने के 30 सफ़े हो गए। वैसे अगर आप चाहेंगे कि साहब पूरी किताब, तो पूरी किताब को देखकर आदमी घबरा जाता है कि किताब कब पूरी होगी, लेकिन अगर एक सफ़ा आप रोज़ाना देखें तो दो तीन चार मिनट लगेगी,
एक सफ़ा आप देख लेंगे और हुजूर पाक अलैहिस्सलाम की मोहब्बत बढ़ती चली जाएगी। ये बेहतरीन नुस्खा है। तो बहाल आज का जो मैंने सबक, जो कुछ सीरत पाक का जो सबक मिलता है, एक तो मैंने ये बात अर्ज की कि हमारे वालिदैन, हमारी माएँ बहनें अपनी औलाद की तरबियत उनके बचपन ही के ज़माने से करें। दारुल देवबंद में हज़रत अल्लामा अनवर शाह कश्मीरतुल्लाह अलैह तशरीफ़ फरमाते हैं, एक तालिबे इल्म आया, जल्दी जल्दी वज़ू किया, जल्दी जल्दी नमाज़ पढ़ी, उसको बुलाया। बुलाने के बाद कहा कि बेटे, न तुमने वज़ू सही किया, न तुमने नमाज सही पढ़ी। तो वो तालिबे इल्म क्या जवाब देता है? जवाब देता है कि मौलाना, मैं तो अभी पहला दर्जा पढ़ रहा हूँ, अभी तो पहला दर्जा पढ़ रहा हूँ। हजरत ने जवाब दिया कि मियाँ, ये तमाम चीज़ें तो माँ की गोद से सीख कर आया जाता है, वालिदैन की तरबियत से सीख कर आया जाता है, न कि यहाँ पर। यानी इतनी तालीम तरबियत तो वहाँ हो जानी चाहिए थी। तो एक तो वालिदैन की तरबियत अपनी औलाद, जब ये औलाद बड़ी होगी तो इंशाअल्लाह शरीयत के अहकाम पर आसानी के साथ चलेगी और हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम के तरीक़ों को आसानी के साथ अपनाएगी। और दूसरा ये है कि रोज़ाना सीरत पाक का एक सफ़ा रोज़ाना पढ़ने की कोशिश करो, इससे हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम की मोहब्बत आहिस्ता आहिस्ता बढ़ती चली जाएगी। अल्लाह ताला अमल की तौफीक नसीब फरमाए। वाआख़िरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। इंशाअल्लाह हमारे हाफिज़ साहब दुआ कराएंगे, इसलिए कि बाहर थोड़ा आगे कर दिया। ख्वाजा भाई बीमार हॉस्पिटल में सीरियस है। سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا اله غيرك اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله ولك الملك كله ولك الخلق كله بيدك الخير كله واليك يرجع الامر كله نسألك من الخير كله ونعوذ بك من الشر كله بسم الله الذي لا إله غيره ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واغفر ذنوبنا إنك أنت الغفور الرحيم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين يا أحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين اللهم توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين اللهم اغفر لنا قبل الموت وارحمنا عند الموت ولا تعذبنا بعد الموت ولا تحاسبنا يوم القيامة إنك على كل شيء قدير اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك اللهم احفظنا بالاسلام قائما واحفظنا بالاسلام قاعدا واحفظنا بالاسلام راقدا ولا تشمت بعدو ولا حاسدا ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما رب اجعل لي مقيم الصلاة من ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب
रब्बना ला तुआखिज़ना इन नसीना औ अख्ताना, रब्बना वला तहमिल अलैना इसरन कमा हमलतहु अलल लजीना मिन क़ब्लिना, रब्बना वला तुहम्मिलना मा ला ताक़ता लना बिह, वाफ़ु अन्ना वाग़फिर लना वरहमना अंता मौलाना फंसुरना अलल क़ौमिल काफिरीन। ऐ अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा, हमारी ख़ताओं को दरगुज़र फरमा, ईमान और आमाल सालिहा की दौलत से माला माल फरमा। मेरे मालिक बहुत नेमत है आपने नसीब फरमाई, बचपन से लेके जवानी तक और जवानी से लेके आज तक आपने बहुत नेमतें नसीब फरमाई, आज तक आपकी नेमत की नाकदरी हुई है। अल्लाह जुल्म अज़ीम को माफ़ फरमा और आइंदा तमाम नेमतों की कदर करने की तौफीक अता फरमा। ईमान का मिल जाना ये आपकी बहुत बड़ी नेमत, दिन ब दिन हमारे ईमान में तरक्की अता फरमा, अपने अपने वक्त पर हुस्न खातिमा ईमान पर खातिमा की दौलत से माला माल फरमा, आमाल सालिहा की तौफीक अता फरमा, आमाल बद से आमाल सयाद से हमारी औलाद की नस्लों की उम्मत की हिफाजत फरमा। आमाल में सबसे बेहतरीन अमल नमाज को बा जमात एहतमाम के साथ मस्जिद में जाके इमाम के पीछे सफ़े अव्वल में पढ़ने की सआदत और तौफीक अता फरमा। हमारी तमाम माँ बहनों को, जवान बेटियों को आज़ान की आवाज़ सुनकर तमाम कामों को छोड़कर अपने घर में मुसल्ला बिछाने की तौफीक अता फरमा। जवानों में, बच्चों में नमाज का शौक जज्बा नसीब फरमा। इल्म नाफे की दौलत से माला माल फरमा, हकीकत वाला इल्म अता फरमा, तेरी मोहब्बत वाला इल्म अता फरमा, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत वाला इल्म अता फरमा, इल्म की हकीकत से हम सब को माला माल फरमा। ज़िक्र इलाही की दौलत से माला माल फरमा, चलते फिरते उठते बैठते तेरा नाम लेने की सआदत और तौफीक अता फरमा। अल्लाह ज़िक्र के अंदर सबसे बेहतरीन ज़िक्र कुरान पाक की तिलावत, कुरान पाक को रोज़ाना हाथ में लेकर उसकी तिलावत करने की सआदत और तौफीक अता फरमा। अल्लाह हर एक छोटों को, बड़ों को, सबको सही कुरान सीखने की, पढ़ने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कसरत से दुरूद शरीफ पढ़ने की सआदत तौफीक अता फरमा, और चलते फिरते उठते बैठते तेरा नाम लेने की तौफीक अता फरमा। मौका महल की तमाम मस्तून दुआओं का अहतमाम नसीब फरमा। अच्छा अखलाक, अच्छे किरदार नसीब फरमा। बुरा अखलाक, बुरे किरदार, बुरे गुफ्तार, बुरे लोगों की बदनजरी से हमारी जान, माल, ईमान, इज्जत, आबरू, कारोबार, तजारत, घर बार, औलाद सब की पूरे पूरी हिफाजत फरमा। अच्छा अखलाक, अच्छे किरदार नसीब फरमा। बुरा अखलाक, बुरे किरदार, बुरे माहौल से हमारी पूरी पूरी हिफाजत फरमा। नियतों में खलूस पैदा फरमा, हर काम में इखलास पैदा फरमा। दीन का काम हो, दुनिया का हो, अपना हो, पराया हो, रिश्तेदार का हो, गैर रिश्तेदार का हो, मुस्लिम का हो, गैर मुस्लिम का हो, छोटा हो या बड़ा हो, हर काम को सिर्फ अल्लाह की रज़ा के वास्ते करने की सआदत तौफीक अता फरमा। दिखलावा, नामो नमूद और शोहरत के नापाक जज्बे से पूरे पूरे हिफाजत फरमा। ये जान, ये माल, ये औलाद, ये सलाहत सब आपकी नेमत है, हर एक की कदरदानी करने की तौफीक अता फरमा। मेरे मालिक, ये तो लगने वाली चीज़ है, कहीं न कहीं लग जाएगी, अगर दीन पर न लगी तो दीन के उजाड़ने पर लग जाएगी। ऐ मेरे मालिक, दीन के उजाड़ने पर लगने से हमारी पूरे पूरी हिफाजत फरमा, और इस जान और माल सलाहियत को 100% दिन पर लगाने की, आमाल सालिहा के पीछे लगाने की सआदत तौफीक अता फरमा। इस्लाम का, मुसलमानों का बोलबाला फरमा। अल्लाह मुसलमान जहाँ भी मजलूमत का शिकार बने हुए हैं, अल्लाह की तो पूरी पूरी मदद फरमा। अल्लाह तमाम मुजाहिदीन की मदद फरमा। अल्लाह दीन इस्लाम के तमाम मुसलमानों की मदद फरमा। अल्लाह इस्लाम का, मुसलमानों का बोलबाला फरमा। अल्लाह हम तमाम को 100% तेरे दीन पर चलने की सआदत और तौफीक अता फरमा। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जितनी भी खैर भलाई आपसे मांगी दीन व दुनिया की, हमें पूरी उम्मत को अता फरमा। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन दिन शुरू से, फितन से, बदियों से, नुकसान से पनाह चाही, हमारी पूरी उम्मत को इससे हिफाजत फरमा। बहुत से लोगों ने बीमारी की लाइन से दरख्वास्त की है, उन तमाम बीमारों को शिफाए कामिला, आजिला, सेहत तंदुरुस्त अता फरमा। जो हॉस्पिटल में बीमार है उनको भी शिफा अता फरमा। जो घरों में बीमार है
उनको भी शिफा अता फरमा, जो छोटी मोटी क्लिनिक में बीमार है उनको भी शिफा अता फरमा, जो बेरोज़गार है उनको हलाल और पाकीज़ा बरकत वाली आसानी वाली सहूलत वाली रोज़ी अता फरमा। जिन घरों के अंदर जवान बच्चे बच्चियाँ हो चुकी है और माँ बाप अपनी औलाद की शादी की बड़ी फिक्र में लगे हुए हैं, ए मेरे मालिक उन तमाम जवान बच्चे बच्चों के माकूल जोड़ों का इंतज़ाम फरमा। जिनके जोड़े तय हो चुके हैं उनके शादी के खराजात का और उनके मकान के रहने का इंतज़ाम फरमा। अल्लाह जिनको आपने औलाद दे रखी है उनको अपने माँ बाप की फरमा बरदार बना, दुनिया में माँ बाप के काम आवे, कब्र में माँ बाप के काम आवे, आखिरत में माँ बाप के काम आवे, ऐसी औलाद हर एक को नसीब फरमा। अल्लाह जिनके पास औलाद नहीं है बरसों से तमन्ना में लगे हुए हैं उनको खूबसूरत खूबसीरत फूल जैसी औलाद अता फरमा। ऐ मेरे मालिक जो कुछ मांगा अता फरमा, जो कुछ मांगने से लगे अता फरमा, आपके ख़जाने में कोई कमी नहीं, आपके ख़जाने ला महदूद, अपने पर्दे ख़जाने गैब से इस पूरे मजमे की तमाम हाजात ज़रूरियात अपने पर्दे ख़जाने गैब से पूरी फरमा। इन नौजवानों ने अल्लाह ये 8 प्रोग्राम रखने का इरादा कर लिया है, उसकी दावत चल चुकी है और आज से उसकी इफ्तिताह हो चुकी है। हज़रत मौलाना साहब बंदे इलाही दामत बरकातहुम ने अल्लाह बड़े निराले अंदाज में हम उम्मत के सामने अपने बात को पेश किया है, अल्लाह हमें इनकी बातों पर अमल करने की तौफीक अता फरमा और सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उन्वान पर हमें 100% अपनी ज़िंदगी गुजारने की सआदत तौफीक अता फरमा। अल्लाह इस जलसे को आने वाले तमाम प्रोग्राम को 100% कामयाबी और खैर बरकत के साथ मुकम्मल फरमा, आफियत के मामले फरमा, खिदमत करने वालों को साथ देने वालों को इस कार्य खैर में हिस्सा लेने वाले को दामे दिरहमे सुखने कदमे हर लाइन से साथ देने वालों को दुनिया आखरत में उसका बेहतरीन बदला अता फरमा। इनकी नस्लों में दीन के दाई शहदाई उलमाए किराम हुफ्फाज़ किराम दीन के दाई दीन के मुबल्लिग तो पैदा फरमा। मेरे मालिक हमारे तमाम मरहूमीन जो दुनिया से जा चुके खुसूसन हमारे वालिदैन उनकी कब्रों को नूर से मुनव्वर फरमा, जन्नतुल फिरदौस में आला से आला मुकाम अता फरमा। जितने हमारे मुहिब्बीन मुतालिकीन रिश्तेदार अहले खानदान दुनिया से जा चुके हर एक की करवट करवट मगफिरत फरमा, जन्नतुल फिरदौस में आला से आला और बाला से बाला मुकाम अता फरमा। दुआओं को अपने फजल करम से काली कमली वाले सुनहरी जाली वाले हरे गुंबद वाले हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तमाम दीनी खिदमात उनकी कुर्बानियों के सदके तुफैल में तमाम साहबा ताबेन तबे ताबेईन चारों सिलसिले कौलिया किराम बुजुर्गान दीन मौजूदा बरगुज़ीदा नेक सालेहीन बंदे बंदों की दीनी खिदमात इस मजमे में शरीक इन तेरे नेक बंदों की दीनी खिदमात और इनके आमीन की सदके तुफैल में हमारी दुआ को कबूल फरमा। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन व अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन बिरहमतिका या